यार है कि शहर है पता नहीं चल रहा है। तो भाई थोड़ा सा इधर एक सेकंड कैमरा लेके अपना ऐसे कुछ दौड़ते हुए भागा नीचे की ओर और रिकॉर्ड होते होते बच गया भाई। अंडा वगैरह कितना अच्छा लग रहा है देखने में, तो एकदम सजा दिए हैं इसको भाई। और अपना कैंप देखिए कितना अच्छा, लाइट वगैरह चारों तरफ से लगा दिए हैं, क्योंकि जंगली जानवरों का इलाका है और शाम को एक्टिवेट हो जाते हैं पूरे जंगल पे जंगली जानवर। तो गाइस हम लोग 2 जन फिर से आ चुके हैं एक जंगल पे कैंपिंग करने के लिए। तो भाई अभी तो शाम का वक्त हो रहा है, लगभग 5 बजने वाला है और अब से कुछ देरी के बाद यहाँ पे पूरा अंधेरा हो जाएगा। आप देख सकते हैं किस तरह का ये जंगल हो रहा है और नीचे के साइड को रिवर बह रही है भाई। तो मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा नीचे जाके। तो भाई शाम के टाइम जंगली जानवरों का खतरा काफ़ी ज़्यादा होता है। तो भाई नीचे देखो कितना खतरनाक सा रिवर है भाई, और पूरा का पूरा एकदम घना सा जंगल है भाई। तो नीचे के साइड को तो बहुत ज़्यादा पानी है, तो वहाँ पे तो कैंप कर नहीं पाएंगे। तो भाई चलते हैं ऊपर पहाड़ी के साइड, और आज हम लोग बनाएंगे जंगलों पर कार्डबोर्ड हाउस। तो कैसा बनता है और कैसा नहीं आगे देखने को मिलेगा भाई। फिलहाल आगे चलते हैं। मस्त लोकेशन है क्या। अब गत्ते का घर बनाना स्टार्ट करते भाई, क्योंकि अब कुछ ही देर में यहाँ पे अंधेरा होने वाला है भाई। तो पप्पू भैया तो अपना बैठे हुए हैं, फिलहाल जो काम स्टार्ट कर देते हैं। तो भाई अंधेरा होने से पहले यहाँ पे अपना घर बना लेते हैं, क्योंकि पूरा जंगल एकदम जंगली जानवरों से घिरा हुआ है दोस्तों, काफ़ी दिक्कत हो सकता है। उससे पहले यहाँ पे अपना काम कर लेते हैं जल्दी से। सेलो टेप वगैरह लगाते हैं इसमें, जैसे कवर करते हुए बढ़िया तरीके से। ये अपना सेलो टेप निकल गया भाई। गाइस सबसे पहले यहाँ पे पत्ते वगैरह तोड़ लेते हैं और अपना घर जो बनाएंगे वो काफ़ी सुंदर बनाना है दोस्तों। तो गाइस यहाँ पे जंगली जानवरों का काफ़ी ज़्यादा खतरा है, और सबसे ज़्यादा खतरा है यहाँ पे टाइगर का भाई। तो ऐसे जंगल पे मज़ा तो आता है, लेकिन साथ में खतरा भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो पहले इसको ले चलते हैं कैंप साइड पे। तो भाई इतना पत्ता मेरे लिए काफ़ी है, इसको ले चलते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको लुक देना स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ा सा लगे भाई घर टाइप से।
गाइस यहाँ पे अब अंधेरा हो ही गया है और अब देखिए कितना प्यारा लग रहा है मेरा घर दोस्तों। और थोड़ा सा रील्स वगैरह बना रहे हैं पप्पू भैया। तो भाई जल्दी से यहाँ पे रेडी करते हैं डिनर वगैरह। अंधेरा होने से पहले हम लोग यहाँ पे खाना वगैरह खा लेते हैं। उसके बाद भाई यहाँ पे क्या होगा क्या नहीं कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि जंगली जानवरों का इलाका है और शाम को एक्टिवेट हो जाते हैं पूरे जंगल पे जंगली जानवर। चारों तरफ नज़र रखना पड़ेगा, मुआयना करते रहना पड़ेगा भाई। इसमें अब पानी वगैरह डालते हैं। गाइस यहाँ पे पानी को गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब इसमें अंडा वगैरह डालते हैं। सबसे बढ़िया हुआ कि अंडा वगैरह फूटा भी नहीं, ये सबसे अच्छी बात हुई। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। अब तो अंडे उबलने का वेट करते हैं। तो चारों तरफ का क्या ही मौसम हो रहा है, काफ़ी प्यारा लग रहा है। तो बारिश वगैरह तो ऐसा तो नहीं लग रहा है कि बारिश होगा, कुछ कह नहीं सकते, कभी भी कुछ हो सकता है। और भाई जंगली जानवरों का काफ़ी ज़्यादा दिक्कत है। क्यों कबू भैया? शाम के टाइम शाम तो है मगर मौसम बहुत गजब है, मौसम अजीब है। और प्लस क्या है कि शाम के टाइम जंगल पे कोई भी जंगली जानवर डर खतरा अंडा के स्मेल से आ सकता है। तो हम लोग को चौकन्ना रहना पड़ेगा और चारों तरफ हम लोग को ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा है। हम लोग एकदम डीप जंगल के अंदर पे हैं। तो गाइस यहाँ पे अभी भाई बता रहा है कि यहाँ से कुछ दौड़ते हुए भागा नीचे की ओर और रिकॉर्ड होते होते बच गया भाई। तो अभी ऑन द स्पॉट रिकॉर्ड भी हो जाता। तो आप लोगों को लगता होगा कि ये सब झूठ है, लेकिन आप देख सकते हैं चारों तरफ कितना घना जंगल है और अंधेरा अब होने ही वाला है। तो भाई हम लोग ऐसे भी झूठ नहीं बोलेंगे, लेकिन पता नहीं क्या था, जो भी था भाई वो अभी भाग चुका है, लेकिन अंडे के स्मेल से यहाँ तक आ सकता है। तो भाई हम लोग जल्दी से अपना खाना वगैरह यहाँ पे ख़त्म करते भाई। अंडा बॉयल हो चुका है, तो गैस वगैरह साइड करते हैं, इसको पानी वगैरह रखते भाई। और उसमें अंडा को ठंडा होने के लिए तो पानी डाल देते हैं। अब पत्ता वगैरह में रखते हैं तो खाना खाते हैं भाई। तो लाइट वगैरह भी जला दी है, क्योंकि अंधेरा थोड़ा सा हो गया है। अब भाई तो सामने चल भाई फटाफट हम लोग अंडा वगैरह छींटते हैं। तो परफेक्ट जो उबल गया है। तो भाई अंडा वगैरह कितना अच्छा लग रहा है देखने में, तो एकदम सजा दिए इसको भाई। और अपना कैंप देखिए कितना अच्छा, लाइट वगैरह चारों तरफ से लगा दिए हैं। कहाँ पे? यार शेर है, पता नहीं चल रहा है। एक सेकंड कैमरा लेके अपना। तो गाइस अब यहाँ अंधेरा भी हो गया है और भाई बोल रहा है कि यहाँ पे
कहाँ पे आप देखे थे? अरे यहाँ झाड़ी के पास देखे थे, पूरा हिल रहा था। गुर्राने का आवाज आया है, वो कुछ आंख भी चमक रही थी, पता नहीं वो क्या है भाई। हो सकता है कि यहाँ पे स्मेल से आ गया भाई अंडे का। भाई तो काफ़ी ज़्यादा अब डर लग रहा है। तो भाई ये बाघ हो सकता है कि क्या है भाई, अब कह नहीं सकते। तो हम लोग को यहाँ पे ज़्यादा देर यहाँ पे रुकना काफ़ी ज़्यादा खतरा है, तो सारा सामान यहाँ पे पैक करते और यहाँ से निकलते भाई। तो गाइस अब हम लोग निकल रहे घर की ओर, क्योंकि यहाँ पे डर का माहौल हो चुका है। तो गाइस जो भी नए आए हैं तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और चैनल को हो सके तो सब्सक्राइब भी कर लेना। अब हम लोग निकल रहे हैं और बारिश लग चुका है और हम लोग भीग सकते हैं, और पप्पू भैया काफ़ी ज़्यादा डर चुके भाई। तो अब हम लोग यहाँ से निकलते हैं घर की ओर। तो अपना स्कूटी वहाँ पे लगा हुआ है और वहाँ से लेते हैं। अब बारिश हमको लग रहा है ये अब 10 से 15 मिनट में आ जाएगा, क्योंकि थोड़ा बहुत पानी आ रहा है, आप देख सकते हैं। हम लोग निकलते भाई, और आप जंगल देख सकते हैं कितना घना जंगल हो रहा है भाई।